का नेतृत्व करते हुए अनुमति के लिए आगे बढ़ रहे हैं। कमांडर रवि यादव और हमारे 12 गार्ड्स आज के इस 72वें प्रजासत्ताक दिन समारोह शंकर नारायण महाविद्यालय प्रांगण अपनी शक्ति और साहस का प्रदर्शन करते हुए पूरे देश को आश्वस्त करते हुए कि देश की रक्षा में हमारा महाविद्यालय, हमारा परिसर, हमारा परिवार समर्पित है राष्ट्र की सेवा के लिए। एरो फॉर्मेशन सामान्य तौर पर जब किसी देश के राष्ट्राध्यक्ष हमारे देश में विजिट करते हैं तो हमारे सेना का साहस, धैर्य और अनुशासन दिखाने के लिए अलग अलग फॉर्मेशंस बनाए जाते हैं, जिससे ब्लाइंड ट्रस्ट सेना में अपने कमांडर के ऊपर पूरा भरोसा होना बहुत ही जरूरी होता है। हमारे ऑफिसर्स हमारे लिए जो भी डिसीजन लेंगे वो सही होगा। सीमा पर डटे होते हैं, एक दूसरे पर ट्रस्ट होना, विश्वास होना बहुत ही जरूरी माना जाता है और उसी की एक झलक हमारे महाविद्यालय के प्रांगण में बहुत ही सुंदर फॉर्मेशन। बहुत ही सुंदर दृश्य हमारे सारे देशवासियों को आश्वस्त करते हुए कि जिस अनुशासन के साथ सीमा पर जवान डटे हैं उसी अनुशासन का पालन देश के अंदर भी
गार्ड्स कमांडर रवि यादव,